वेलकम बैक टू माय चैनल। और मेरी तबीयत हो रही है बहुत ज़्यादा ख़राब, मुझे हो रहा है बहुत ज़्यादा कोल्ड, तो सोचा क्यों नहीं आज मैं आपको वोकैबुलरी बताती हूँ कोल्ड एंड कफ से रिलेटेड। सो यहाँ पे कोल्ड का मतलब है हैविंग कफ, लाइक जो सर्दी ज़ुकाम हो जाता है वो वाला कोल्ड, ना कि ठंडा वाला कोल्ड, राइट। सो अगर आपको ज़ुकाम होने वाला है, कोल्ड लगने वाला है, तो आप कैसे कहेंगे? यू विल बी सेइंग आई एम कमिंग डाउन विद कोल्ड, आई एम कमिंग डाउन विद कोल्ड। अब अगर आपको ज़ुकाम हो चुका है और आपको किसी को बताना है कि आपको ज़ुकाम हो चुका है, तो आप कहेंगे आई हैव अ कोल्ड और आई कॉट अ कोल्ड। अब कॉट इज द सेकेंड फॉर्म ऑफ द वर्ब कैच, ठीक है, बट बिकॉज हमें ऑलरेडी कोल्ड हो चुका है इसलिए हम बोलेंगे आई कॉट अ कोल्ड। अब किसी तीसरे इंसान को या दूसरे इंसान को आप ये बोलना चाहते हो कि मुझसे दूर रहो ताकि तुम्हें भी जुकाम ना हो जाए, तो यू विल बी सेइंग प्लीज स्टे अवे फ्रॉम मी और यू माइट कैच अ कोल्ड। प्लीज स्टे अवे फ्रॉम मी और यू माइट कैच कोल्ड। अच्छा, उसके अलावा ज़ुकाम में बहुत ही ज़्यादा सिर दर्द होता है, जो कि मेरे भी हो रहा है, तो यू कैन से आई हैव अ हेडेक, आई हैव अ हेडेक। किसी किसी की नाक भी बहती है, नाक से पानी निकलता है, सो इन दैट केस वी से आई हैव अ रनी नोज, आई हैव अ रनी नोज। रनी नोज बोलते हैं, यू कैन नॉट से रनिंग नोज, वो गलत है। आई हैव अ रनी नोज। अच्छा, उसके अलावा जुकाम होता है तो हम कई बार ऐसे करते हैं लाइक दिस इज कॉल्ड स्निफल, स्निफल, और यू कैन से स्निफलिंग। उसके अलावा जब हमें छू करके छींक आती है, छींक आने को इंग्लिश में बोलते हैं स्नीजिंग, स्नीजिंग। और कई बार हमें अपनी नोज को इस तरीके से नैपकिन से या हैंकी से क्लीन करना पड़ता है, उसको बोलते हैं आई एम ब्लोइंग माई नोज, और यू कैन से ब्लो द नोज। लेट्स यूज दिस इन वन सेंटेंस। आई हैड अ वेरी बैड डे, आई केप्ट ऑन ब्लोइंग माई नोज, जिसका मतलब है मेरा दिन तो आज बहुत ख़राब रहा, मैं पूरा दिन अपनी नाक ही साफ करती रही। So this is all about the cold vocabulary. I hope you will get helped by this and you will learn something new. Even if I'm sick, I thought of giving some new information to you. Hopefully you will like the video. If you liked it, please like this video, share and subscribe to my channel for more such videos. And also please take care of yourself because आजकल वाकई में बहुत ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम और even आई फ्लू का भी सीज़न चल रहा है. So take care of yourself. Thank you. Take care. Bye bye.